सो हेलो गाइस, ये क्वेश्चन एसएससी परीक्षा 2017 टायर 1 में आ चुका है। सीजीएल के पेपर में क्वेश्चन में बोल रहा है क्या कि हाउ मेनी टाइम्स अ की ऑफ एक टाइपराइटर है, उसमें पता है आपको 1 2 3 ऐसे कीज़ लिखे होते हैं। उसमें आपको टाइप करना है 121 से लेके 1346 तक, यानी 1346 तक टाइप करना है। पूछ रहा है कितना बार हम लोग को बटन दबाना पड़ेगा। ठीक है, तो जब हम 3 डिजिट से स्टार्ट कर रहे हैं यानी कि 121 से, और कहाँ तक ख़त्म करना है 3046 तक। ठीक है, 3046 तक हमें ख़त्म करना है। जब 121, यहाँ पे एक और एपी का यहाँ कॉन्सेप्ट लग जाएगा इस क्वेश्चन में। ठीक है, तो आपको एपी आना ज़रूरी है, और एपी का बेसिक कॉन्सेप्ट शॉर्ट ट्रिक आप लोगों को वीडियो नोटिफिकेशन में यहाँ पे आई बटन में आपको मिल जाएगा। आप ज़रूर उसे देखो, 5-7 मिनट जो भी वीडियो होगा बहुत हेल्पफुल होगा आपका इस क्वेश्चन बनाने में, अगर आप नहीं जानते हो पहले से तो देखो, एक बार में हम 3 बटन दबाएंगे, यानी कि 121 से लेके जब तक हम 999 लिखेंगे, 121 से जब तक हम 9 तब तक 3 बटन दबाएंगे, यानी कि जितने भी नंबर ऑफ़ टर्म्स यहाँ से आएंगे। नंबर ऑफ़ टर्म्स कैसे आते हैं आप लोगों को वो वीडियो मिल जाएगा, लास्ट टर्म माइनस फर्स्ट टर्म डिवाइडेड बाई d+1। ठीक है, नंबर ऑफ़ टर्म्स जितने भी आएंगे तो हम उतना नंबर है, और हर एक नंबर जो है वो 3 बार प्रेस कर रहे हैं हम बटन, तो एक नंबर बन रहा है, तो इंटू 3 कर देंगे। अब 1000 से लेके 1346 तक कितने टर्म्स है ये आप निकाल लीजिएगा। ठीक है, क्योंकि मैं 2-3 वीडियो में ये सब बता चुका हूँ, और आपको मिल जाएगा लिंक में ऊपर। तो जो जितने भी नंबर टर्म्स होंगे 1346 तक, हर एक नंबर ऑफ टर्म्स में 4 डिजिट यानी कि 4 बार बटन दबाना होगा हमें, तो उसको हम 4 से इंटू कर देंगे, और जो भी नंबर ऑफ टर्म्स इंटू आएगा तो यही हो जाएगा टोटल कितना बार हमको बटन दबाना है इस यहाँ से यहाँ तक, यानी कि 121 से लेकर 1346 लिखेंगे कितनी बार बटन दबेगा। चलिए ठीक है, धन्यवाद।